So in last class we discuss about the all four compartment of the stomach, rumen, reticulum, omasum and abomasum, as well as differentiation among between species like dog, horse, pig. So after stomach, the next part of GI tract is intestine. Intestine, small intestine, large intestine, everyone knows. Small intestine and large intestine. Why this term is applied over here? Small intestine, large intestine. However, the length of the small intestine is more as compared to large intestine, if we see the length wise. But small and large term is because of diameter. Small intestine has less diameter as compared to large intestine. That is why it is termed as small intestine. Right? So small intestine is a small tube which connects stomach to large intestine. It begins from pylorus and terminates at the junction of cecum and colon. Small intestine is comprised of three parts: duodenum, jejunum and ileum. Duodenum, jejunum and ileum. If we see the length of small intestine, length of small intestine is 40 meter, 40 meter लंबी है, याद रखिए. Small intestine length is 40 meter in case of cattle, large ruminant. Length is 40 meter. Out of 40 meter, 38 meter is of jejunum. Out of 40, 38 meter is of jejunum, 1 meter of duodenum and 1 is of ileum. तो जो 38 meter पूरा पार्ट है, दैट इज ओनली कॉन्ट्रीब्यूट बाय जेजुनम. जेजुनम इज द लॉन्गेस्ट सेगमेंट ऑफ स्मॉल इंटेस्टाइन एंड रेस्ट 1 मीटर क्रेनियल एंड 1 मीटर कॉडल इज ड्यूडिनम एंड जेजुनम. राइट? सो If we see the topography of the small intestine, हमने rumen पढ़ा है, ठीक है ना? This what view is this? Anyone? Whether it is right view or left view? Right. Yes, it is right view. ठीक है ना? This is right view. If we open the abdominal cavity from the right side, we will have this picture. We will have this picture. Right? So here you see this one is the abomasum. ये abomasum है, ठीक है ना? ये constriction दिख रहा है जो pyloric, this one is the pyloric part, this is the fundic part of abomasum and the pyloric part continued as duodenum. Duodenum word is given to it because of it is devoid of mesentery. Intestine is attached or held by mesentery, but the duodenum is not attached by mesentery, it is not held by the mesentery. So DUO, DUO term may be related with the devoid of. Duodenum is devoid of mesentery. ठीक है ना? So you see here, this is the pyloric end of abomasum and here the duodenum has started. This is the duodenum. ये पूरा duodenum का course है. ये सारा. And then after coils जहां से start हो गया दिखना आपको, these coils are of जेजुनम. लिखा ना, बिगिनिंग ऑफ जेजुनम. जैसे ही ये कॉइल्स बनना स्टार्ट हुआ, दैट इज द बिगिनिंग ऑफ जेजुनम. स्ट्रेट पोर्शन, दिस स्ट्रेट पोर्शन इज ऑफ ड्यूडिनम. इज स्ट्रेट, इट इज नॉट फॉर्मिंग द कॉइल्स एंड जेजुनम इज फॉर्मिंग द कॉइल्स. तो नाउ वी विल डिस्कस द कोर्स ऑफ ड्यूडिनम. ठीक है? सो ड्यूडिनम हैज फोर पार्ट, वी कैन से. ठीक है ना? This is the first part of the duodenum. So this first part of duodenum, you see, this is the caudal end and this is the cranial end of the body. This one is, this side is the caudal and this side is the cranial. Prashanti Lal, yes, this is the caudal end of the body. ठीक है?
Here the duodenum is directing upward, पीछे की तरफ जा रहा है ना, अपवर्ड जा रहा है ना, इट इज डायरेक्टिंग अपवर्ड एंड कॉडली। और ये आपको दो एक डक टाइप की खुलती हुई दिखाई दे रही है ना, एक ये दिख रहा है और एक ये दिख रहा है, ये दो ट्यूब दिख रही है ना, और दे आर ओपनिंग इन द ड्यूडिनम, दिस ट्यूब एंड दिस ट्यूब। ये जो शॉर्ट ट्यूब है, ओपनिंग है, डक्ट है, दिस इज द बाइल डक्ट ओपनिंग इन द ड्यूडिनम, एंड दिस इज वॉट पैंक्रियाटिक डक्ट ओपनिंग इन द ड्यूडिनम, ठीक है ना। सो बाइल डक्ट एंड पैंक्रियाटिक डक्ट दे आर ओपनिंग इन द ड्यूडिनम, एंड लीवर हैज बीन रिमूव्ड फ्रॉम हियर। यहां लीवर भी था, लीवर को क्या किया, रिमूव कर दिया। लीवर राइट साइड है ना, ये दिस इज द राइट व्यू। सो एक्चुअली दिस पार्ट इज, ये जो पार्ट है, दिस पार्ट इज लाइंग ऑन मीडियल सरफेस और विसरल सरफेस ऑफ लीवर। यहां ऐसे लीवर भी चिपका रहता है, लीवर इज ऑल्सो प्रेजेंट ओवर हियर, ठीक है ना। एंड द ड्यूडिनम इज पासिंग अलोंग द विसरल सरफेस ऑफ द लीवर, ठीक है। तो अभी जब लीवर पढ़ेंगे तो फिर से डिस्कशन होगा इन सब चीज, इन डक्ट्स का। सो दिस इज द फर्स्ट पार्ट ऑफ द ड्यूडिनम, देन इट रन्स बैकवर्ड, एंड दिस बैकवर्ड सेगमेंट, दिस सेगमेंट इज कॉल्ड डिसेंडिंग ड्यूडिनम और डिसेंडिंग पार्ट ऑफ ड्यूडिनम, ठीक है ना। ये देखिए, ये लिखा ना डिसेंडिंग ड्यूडिनम, दिस इज द डिसेंडिंग ड्यूडिनम, ठीक है। देन एट द लेवल ऑफ ट्यूबरकॉक्सी, यहां पर क्या आ जाएगा, ट्यूबरकॉक्सी आ जाएगा। हमने क्या पढ़ा था, रूमेन इज एक्सटेंडिंग अप टू द लेवल ऑफ पेल्विक इनलेट। अभी इलियम इशियम प्यूबिस पढ़ ली आप लोगों ने? यस मैम, इलियम इशियम प्यूबिस पढ़ लिया ना, पेल्विक इनलेट भी हम पता है आप लोगों को, है ना, ट्यूबरकॉक्सी भी पता है सभी को, है ना। किसका पार्ट है ट्यूबरकॉक्सी, किस बोन का, ट्यूबरकॉक्सी इज द पार्ट ऑफ विच बोन मैम? इलियम। यस इलियम, किसने बोला इलियम? यस मैंने। हाँ ठीक है राम, इलियम। Now, Neha Parolia, tell me what the tubercoxae is termed as a point of, क्या बोलते हैं इसको? Neha बताओ, point of hip, point of buttock, क्या बोलते हैं इसको tubercoxae? बहुत हालत खराब है। पीयूष, पीयूष सिंह, पॉइंट ऑफ बटक, मैं पॉइंट ऑफ हिप, पॉइंट ऑफ हिप, ठीक। और एक और ट्यूबर होता है, ट्यूबर इशियाई, उसको क्या बोलते हैं? शान, शान बताएगा, शान रघुवंशी। यस मैम। हाँ, उसको क्या ट्यूबर इशियाई? नहीं पता मैम। किस लिए आप बताओ ट्यूबर इशियाई? मैम पिन बोन, पिन बोन बोलते हैं। और पॉइंट ऑफ? मैम ये पॉइंट ऑफ नहीं बताया शायद मैम ने हमको। एक तो होता है जैसे पॉइंट ऑफ हिप बताया ना, ट्यूबरकॉक्सी इज नोन एज पॉइंट ऑफ हिप। यस मैम। ट्यूबर इशियाई इज नोन एज पॉइंट ऑफ, मैम पता नहीं है। हाँ उसी से आपको नहीं पता? हाँ शिवम बिल्कुल, हाँ बोलो। यस पॉइंट ऑफ बटक, राइट। पढ़ाया होगा आपने, उस समय ऑब्जर्व नहीं किया होगा, ठीक है, पॉइंट ऑफ बटक। ये तो बहुत पिक्यूलियर चीजें हैं, याद रखना है सब कुछ, बार बार टर्म आते हैं ये, ठीक है। और सारी चीजें इंटर रिलेटेड है, ये नहीं कि हिप बोन पढ़ लिया तो यहाँ काम नहीं आएंगे, ये पढ़ लिया तो वो काम नहीं आएगा, सारा इंटर रिलेटेड है। सो पार्ट ऑफ द ड्यूडिनम,
देन आफ्टर दिस इज द डिसेंडिंग पार्ट ऑफ ड्यूडिनम एंड दिस डिसेंडिंग पार्ट ऑफ ड्यूडिनम रीचेस टू द लेवल ऑफ ट्यूबर कॉक्से एंड इट टर्न्स फ्रॉम राइट टू लेफ्ट एंड फॉर्मिंग अ फ्लेक्सर. इनको क्या वो टर्न जितने भी टर्न हैं इंटेस्टाइन के उनको क्या टर्म बोला जाता है फ्लेक्सर बोला जाता है. इफ देयर इज एनी टर्न देन इट इज कॉल्ड फ्लेक्सर. अभी हम और पढ़ेंगे फ्लेक्सर. ठीक है. सो फॉर्मिंग कॉडल फ्लेक्सर. सो दिस इज द डिसेंडिंग ड्यूडिनम देन इट इज फॉर्मिंग कॉडल फ्लेक्सर देन कंटिन्यूड एज असेंडिंग ड्यूडिनम बिकॉज इट इज ट्रेवर्सिंग टूवर्ड्स क्रीनियली. ठीक है. ये चीज आपने दिमाग में बिठा लेनी है. असेंडिंग टर्म और डिसेंडिंग टर्म बहुत बार आने वाली है. अभी कोलन में भी आने वाला ये टर्म असेंडिंग एंड डिसेंडिंग. असेंडिंग मीन्स टूवर्ड्स क्रीनियल एंड ऑफ द बॉडी. मतलब आगे की तरफ कोई भी जो ट्यूबुलर स्ट्रक्चर है उसका डायरेक्शन इफ इट इज फेसिंग और डायरेक्टिंग टूवर्ड्स क्रीनियल एंड then term is ascending and when it is directing caudally then the term descending will be applied. So descending and ascending में confuse नहीं होना है. descending मतलब पीछे की तरफ जा रहा है. ascending मतलब आगे की तरफ जा रहा है. वैसे भी पता है ascending मतलब आगे जाना बढ़ना. descending मतलब नीचे आना. ठीक है. So descending means पीछे ascending means आगे. आप कंफ्यूज नहीं होंगे क्योंकि अब कोलन में हम फिर आएंगे असेंडिंग और डिसेंडिंग टर्म में. सो दिस पार्ट इज डिसेंडिंग ड्यूडिनम देन इट इज फॉर्मिंग द कॉडल फ्लेक्सर एंड देन असेंडिंग ड्यूडिनम एंड देन कंटिन्यूड एज जेजुनम. ठीक है. इतना आपने देखा. अब हम पढ़ते हैं ड्यूडिनम. ड्यूडिनम द लेंथ इज अबाउट 1 meter. आई टोल्ड यू it begins at the level of pylorus. its cranial part that is first part starts from the visceral surface of liver forming a S-shaped curve known as ansa sigmoidea. ansa sigmoidea kisko bola hai ye dekho. ansa sigmoidea ye jo ash yahan par jo curve banta hai ye thoda sa aise वो हो गया. मतलब एक एस जैसा बनता है यहां पर. ये जो यहां थोड़ा और कॉन्वेक्सिटी आएगी. ठीक है ना. ठीक. सो हियर इट इज ये जो पोर्शन बनता है दिस इज आंसर सिग्मोइडिया. एस शेप कर्व इज फॉर्म ओवर हियर. और किसी डायग्राम में और भी मिल सकता है. तो अंसा सिग्मोइडिया टर्म क्यों बोला है देखो मैं बताती हूँ. क्योंकि एस एकदम एस ऐसे एस नहीं बनता है जैसे बिल्कुल डायग्राम मतलब एस का बनाते हैं. जस्ट इट इज फॉर्मिंग अ शेप. सपोज हियर इज द ठीक है ना. दिस इज द हियर इज द ड्यूडिनम. सो दिस ड्यूडिनम इज फॉर्मिंग अ एस शेप कर. कैसे ऐसा एस बनेगा. कोई बहुत पिक्यूलियर एस नहीं बनने वाला है. बस छोटा सा एक टर्न बनेगा ये. ठीक है. मतलब ऐसे बन रहा ये टर्न आएगा. ठीक है ना. ऐसे एंड ये जो है दिस इज द सेकेंड कर्व ऑफ एस एंड दिस इज द फर्स्ट कर्व ऑफ एस. फर्स्ट कर्व ऑफ एस एंड दिस इज द सेकेंड कर्व ऑफ एस. First curve and this is the second curve. And the bile duct open at the convexity of second curve. This is the bile duct. This is the opening of bile duct. And the bile duct open at the convexity of second curve. और ये structure कहाँ जाएगा? Visceral surface of liver. Here will be presence of liver and जो विसरल सरफेस होगा लीवर. सो दिस पार्ट ऑफ ड्यूडिनम इज रिलेटेड विद द विसरल सरफेस ऑफ लीवर. क्योंकि गॉल ब्लैडर कहां पर होगा. लीवर से ही होगा ना गॉल ब्लैडर. द गॉल ब्लैडर इज प्रेजेंट ओवर हियर. ठीक है ना. गॉल ब्लैडर इज प्रेजेंट ओवर हियर एंड द डक्ट ऑफ गॉल ब्लैडर
ओपनिंग ओवर हियर, ठीक है ना। ऑल्दो डायग्राम ऐसे नहीं बनेगा चीजें, ठीक है ना, और मैं आपको बताऊंगी, लेकिन आपको मतलब चीजें यही है कि गॉलब्लैडर इज प्रेजेंट अलोंग द डिस्टल सरफेस ऑफ लीवर एंड हियर इज दिस बाइल डक्ट इज ओपनिंग इनटू द कॉन्वेक्सिटी ऑफ सेकेंड कर्व ऑफ अंसा सिग्मोइडिया, ठीक है, अंसा सिग्मोइडिया मतलब एस जो बन रहा है सिग्मोइडिया का टर्म, सिग्मोइडिया टर्म भी बहुत बार आने वाला है इस प्लैंक्नोलॉजी में। सिग्मोइडिया मीन्स एस शेप, अंसा मीन्स आर्म, means one arm that is S shaped, that is why it is called ansa sigmoidea, ठीक है ना। So bile duct open in ansa sigmoidea at convexity of second curve, ठीक है, where this ansa sigmoidea is present along the visceral surface of liver, then the duodenum run caudally and dorsally at the level of tuber coxae or hip bone, ठीक है। Then that part is called descending part, ठीक है। Then after it is forming the caudal plexus and turns from right to left, अभी बताया था ना मैंने इस डायग्राम में, ये here you see in this diagram, अभी ये जो duodenum है that is in the right side, it is forming the caudal plexus and comes to the left, it is coming to the left matlab iske left, theek hai, so it turns and come to the left and then continued as ascending part, theek hai na, continued as ascending part, then ascending part runs cranially and become continuous with jejunum on left side of cranial mesenteric artery, ठीक है, इतना समझ में आया, इतना समझ में आया कि नहीं? यस मैम। क्या नहीं समझ में आया? हाँ बोलो, क्या समझ में नहीं आया? हाँ, एंड बिकम कंटिन्यूस विथ जेजुनम, भाई कोई डिमार्केशन, डिमार्केशन मतलब यहाँ कोई वैसा तो है ना कि एब्रप्टली अब ड्यूडेनम खत्म हो गया, अब जेजुनम, ये तो पूरा एक ट्यूब है, पूरा ट्यूब है, एक जो हॉज या पाइप जिसको बोलते हैं, सटक बोलते हैं, ये पूरी उस जैसा है जिसका स्ट्रक्चर अलग अलग है। ड्यूडेनम मैंने कहा ड्यूडेनम इज डिवॉइड ऑफ मेसेंट्री, डिवॉइड ऑफ मेसेंट्री, इट इज नॉट फॉर्मिंग द कॉइल्स, इट इज नॉट इन द फॉर्म ऑफ कॉइल, इट इज स्ट्रेट, स्ट्रेट मतलब सीधा सीधा है। हाउएवर द जेजुनम इज कॉइल्ड स्ट्रक्चर, इट इज फॉर्मिंग फेस्टून्स, अभी हम पढ़ने वाले हैं जेजुनम को। तो डिमार्केशन कैसे हुआ कि ना अभी ड्यूडेनम खत्म हो गया, अब जेजुनम शुरू हो गया है, इन्हीं कॉइल से डिमार्केशन होगा, ठीक है ना। ड्यूडेनम आफ्टर ड्यूडेनम द जेजुनम हैज स्टार्टेड एंड जेजुनम इज फॉर्मिंग कॉइल, जैसे हमने डायग्राम में देखा, बुमेजम, ये देखो ये पूरा ये ड्यूडेनम गया, ये ड्यूडेनम का कौन सा पार्ट कहलाएगा, पीछे जा रहा है जो डिसेंडिंग पार्ट, हाँ कौन सा पार्ट, descending part, descending part कहलाएगा, ठीक है। जो segment है they are attached to the colon, pancreas and cecum by mesoduodenum dorsally and ventrally by superficial wall of omental bursa, कैसे, ये देखो, ये हम देख रहे हैं ना, देखो ये duodenum निकल रहा जा रहा है, ये कौन सा part है, descending part of duodenum, ये कौन सा part है, caudal flexure of duodenum, यहां पर ये क्या है, सीकम, दिस वन इज द सीकम एंड आफ्टर सीकम दिस इज व्हाट, कोलन, ये पूरा ओवर्शन किसका है, कोलन का है। सो नाउ यू सी दिस कॉडल फ्लेक्सर इज अटैच्ड विद द सीकम, दिस पार्ट ऑफ कोलन, ये कोलन का कौन सा पार्ट आएगा जो पीछे की तरफ जा रहा है ना, तो डिसेंडिंग कोलन आ जाएगा, इसलिए असेंडिंग डिसेंडिंग ना लिखे, सिंपली कोलन लिख दिया है, सीकम कोलन एंड पेंक्रियास विल ऑल्सो लाइज ओवर हियर, सो these three, it is attached with these three structure by mesoduodenum, इतना याद रखना है आपको केवल, ठीक है, क्या याद रखना है, mesoduodenum, ये जो first part of duodenum है which is traversing along the visceral surface of liver, it is attached by omentum, पहला part duodenum का first part of duodenum by omentum, this descending and caudal flexure by mesoduodenum, ठीक है, this is by the mesoduodenum,
एंड दिस असेंडिंग पार्ट इट इज अटैच्ड कॉडली फ्रॉम कोलन बाय ड्यूडेनोकोलिक लिगामेंट. ड्यूडेनोकोलिक लिगामेंट. अच्छा ये लिगामेंट टर्म किस लिए बोला है? लिगामेंट इज ऑल्सो अ फोल्ड ऑफ पेरिटोनियम. ठीक है वो ये वो लिगामेंट नहीं है जो बोन्स में लिगामेंट होते हैं. आप समझिए कि ये लिगामेंट वो वाले लिगामेंट ज्वाइंट्स वाले लिगामेंट. नो लिगामेंट टर्म इज ऑल्सो फॉर द फोल्ड ऑफ पेरिटोनियम. ये मैं एक अलग से क्लास लगेगी इसके लिए उसमें पढ़ाया जाएगा. ठीक है सो द थ्री पार्ट्स ऑफ ड्यूडिनम आर अटैच बाय वेरियस स्ट्रक्चर. फर्स्ट पार्ट बाय लेसर ओमेंटम, देन कॉडल फ्लेक्सर एंड डिसेंडिंग ड्यूडिनम बाय मेजर ड्यूडिनम, एंड असेंडिंग पार्ट बाय ड्यूडिनोकोलिक लिगामेंट. आया समझ में? इतना समझ में आया? बच्चों बोल. यस मैम. ऑफ अंसा सिग्मोइडिया याद करो. ठीक है सो बाइल डक्ट ओपन्स 60 सेंटीमीटर अवे फ्रॉम पाइलोरिक एंड. हमने ड्यूडेनम का लेंथ कितना पढ़ा? 1 मीटर पढ़ा. 1 मीटर पढ़ा ना लेंथ. तो बाइल डक्ट का ओपनिंग किधर है ड्यूडेनम में? 60 सेंटीमीटर अवे फ्रॉम पाइलोरिक एंड. जहां से ड्यूडेनम शुरू हो रहा है वहां से 60 सेंटीमीटर दूर जाएंगे देन देयर विल बी ओपनिंग ऑफ बाइल डक्ट. ठीक है और यही चीज घोष में 50 सेंटीमीटर लिखा हुआ है तो कंफ्यूज नहीं होना है. घोष का भी डेटा आप ले सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है. ये डेटा गेट्टी का है. ठीक है रॉबर्ट गेट्टी बुक का डेटा है. सो बाइल डक्ट ओपन्स एट 60 सेंटीमीटर अवे फ्रॉम पाइलोरिक एंड एंड द पैंक्रियाटिक डक्ट ओपन 30 सेंटीमीटर अवे फ्रॉम बाइल डक्ट ओपनिंग. ठीक है मतलब 90 सेंटीमीटर हो जाएगा ना, 90 सेंटीमीटर अवे फ्रॉम पाइलोरिक एंड अगर हम पाइलोरिक एंड से लेते हैं तो. सो पैंक्रियाटिक डक्ट ओपन 30 सेंटीमीटर अवे फ्रॉम बाइल डक्ट एंड बाइल डक्ट ओपन एट 60 सेंटीमीटर अवे फ्रॉम पाइलोरिक एंड. तो इतना समझ में आ गया आई थिंक आप लोगों को. ठीक है आफ्टर द ड्यूडेनम नेक्स्ट इज द स्मॉल इंटेस्टाइन अबाउट 38 मीटर लॉन्ग बताया था. अच्छा मैंने अभी डायमीटर कितना बताया बताओ स्मॉल इंटेस्टाइन का? 5 to 6 सेंटीमीटर. 5 से 6 सेंटीमीटर डायमीटर स्मॉल इंटेस्टाइन का. ठीक है 5 to 6 सेंटीमीटर. ठीक है सो द जेजुनम इज द लॉन्गेस्ट पार्ट ऑफ स्मॉल इंटेस्टाइन अराउंड 38 मीटर लॉन्ग. इट इज प्रेजेंट बिटवीन राइट सरफेस ऑफ रूमेन एंड राइट एब्डोमिनल वॉल एंड प्रेजेंट इन द फॉर्म ऑफ स्मॉल फोल्ड्स और क्वाइल्स नोन एज फेस्टून्स प्रेजेंट अराउंड द बॉर्डर ऑफ मेसेंट्री. अब इसको समझना है. ठीक है ये डायग्राम देखो अभी ध्यान से इस डायग्राम को देखना है. ठीक है इस डायग्राम को ध्यान से हमें देखना है. ये देखिए ये क्या बन रहे हैं. दीज आर द क्वाइल्स ऑफ इंटेस्टाइन. इन क्वाइल्स को और क्या बोलते हैं? फेस्टून्स बोलते हैं. इसको क्या बोलते हैं? फेस्टून्स. ठीक है और ये पूरा लेंथ कितना है? 38 मीटर लेंथ है. ठीक अब अगर ये देख रहे हो शीट टाइप स्ट्रक्चर देख रहे हो आप, ये शीट जैसा एकदम चद्दर चादर जैसा शीट जैसा ये स्ट्रक्चर देख पा रहे हो? देख रहे हो बच्चों शीट जैसा स्ट्रक्चर? यस मैम. दिख रहा है? ये दिख रहा है? ये बड़ा इट इज वेरी थीन थीन स्ट्रक्चर. दिस थीन स्ट्रक्चर इज कॉल्ड मेसेंट्री. अब आप लोगों को लाइव दिखाते हैं हम लाइव मतलब अब जब डिसेक्शन करते तो सब कुछ और अच्छे से देखते. दिस इज व्हाट मेसेंट्री. ठीक है अब यहां पर आप ध्यान से देखो मेसेंट्री. मेसेंट्री का जो ये एंड है मेसेंट्री टू द एंड ऑफ द मेसेंट्री दीज फेस्टून्स आर अटैच्ड. ठीक एंड इसी में पहले हम समझ लेते हैं सारी चीजें. अच्छा आर्टरी इसकी ब्रांचेस ऑफ एब्डोमिनल अरूटा आप लोगों ने पढ़ा होगा उसमें क्रेनियल मेसेंट्रिक और कॉडल मेसेंट्रिक आर्टरी का नाम आया होगा. पढ़ा है क्या? यस मैम. है ना उसमें याद करो सीलिएक आर्टरी फिर रीनल आर्टरी लेफ्ट रीनल राइट रीनल है ना पैंक्रियाटिक फिर इसमें ये यहां से आ जाता है ये क्रेनियल मेसेंट्रिक देन टेस्टिकुलर और ओवेरियन फिर कॉडल मेसेंट्रिक है
है ना, ये आर्टरीज दी आर द डिफरेंट आर्टरीज ओरिजिनेटेड फ्रॉम द एरोटा ना. सो एक्चुअली ये बड़ा क्लियर है, दिस होल मेसेंट्री, दिस मेसेंट्री इज हियर इज द पैसेज ऑफ क्रेनियल मेसेंट्रिक आर्टरी. मतलब अगर अपन इंटेस्टाइन देखेंगे तो ड्यूडिनम को छोड़ के, ड्यूडिनम का कुछ पार्ट छोड़ के, बाकी जो पूरा का पूरा स्मॉल इंटेस्टाइन है दैट इज सप्लाइड बाय क्रेनियल मेसेंट्रिक आर्टरी एज वेल एज पार्ट ऑफ लार्ज इंटेस्टाइन ऑल्सो सप्लाइड बाय क्रेनियल मेसेंट्रिक आर्टरी. तो क्रेनियल मेसेंट्रिक आर्टरी बहुत बड़ी आर्टरी है, इसमें कहीं नहीं है नुचा वो पिछले डायग्राम में, तो अभी दिखाएंगे एक डायग्राम और आप लोग को काल के. सो हियर यू सी दैट दिस इज द शीट ऑफ पेरिटोनियम दैट इज मेसेंट्री, और ये आप देख रहे हो इलोंगेटेड, ये क्या है, ये स्ट्रक्चर बने हुए हैं, ये दीज आर द मेसेंट्रिक लिम्फ नोड्स. दीज आर व्हाट, दीज आर द मेसेंट्रिक लिम्फ नोड. लिम्फ नोड बिल्कुल पूरा सीरीज चलती है मेसेंट्रिक लिम्फ नोड का इन द मेसेंट्री. ठीक है, पहले हम ये जो नाम पढ़ लेते हैं. सो हम बात कर रहे थे किसका, मेसेंट्री की बात कर रहे थे, ठीक है ना, और क्रेनियल मेसेंट्रिक आर्टरी की बात चल रही थी, ठीक है ना. सो क्रेनियल मेसेंट्रिक आर्टरी इट इज सप्लाइंग ब्लड टू द इंटेस्टाइन. सो इन इट इन द मेसेंट्री द ब्लड वेसल्स प्रेजेंट इन द फॉर्म ऑफ आर्चेस. ठीक है, अब कैसे आर्चेस मैं दिखाती हूं आप लोगों को डायग्राम बना के. एक डायग्राम आप लोग देखोगे तो उसमें भी बना हुआ है, घोष में डायग्राम बना हुआ है. आप लोग घोष रखे हुए हो पास में, ब्लड वेसल का डायग्राम बताया हुआ है इसमें ये, ठीक है ना. तो इस डायग्राम को देखो, मैं डायग्राम ड्रॉ कर रही हूं. This is the cranial mesenteric artery. This is what? Cranial mesenteric artery. And there are many branches emerging out from this cranial mesenteric artery. Now, 38 meter long intestine. कितना length बताया अभी? 38 meter jejunum. अगर ये 38 meter jejunum ऐसा होता, सीधा सीधा होता, ऐसे सीधा सीधा, तो blood vessels को भी इसके साथ सीधा सीधा चलना पड़ता. बात समझ में आ रही मेरी? अगर ये 38 मीटर का डिस्टेंस सीधा सीधा होता, इफ इट इज नॉट फॉर्मिंग द कॉइल्स, देन ब्लड वेसल्स हैज टू ट्रैवर्स स्ट्रेट अलोंग द होल लेंथ ऑफ दिस इंटेस्टाइन. बट नाउ हियर द ब्लड दिस जेजुनम इज इन द फॉर्म ऑफ कॉइल, इट इज इन द फॉर्म ऑफ कॉइल. वॉइस नहीं दिख रहा है बोर्ड में, दिख रहा है? Yes, ma'am. दिख रहा है ना बोर्ड में, ड्रॉ कर रहे हैं वो दिख रहा है ना, इसीलिए मैंने डायग्राम भी बताया. जो मैं ड्रॉ कर रही हूँ वो आपकी बुक में भी बना हुआ है डायग्राम, ठीक है, आप उससे भी देख सकते हो बुक में जो डायग्राम बना हुआ है. ठीक, अब हम देखेंगे, दिस इज क्रेनियल मेसेंट्रिक आर्टरी. सो हियर इज द आर्च्ड ब्लड वेसल्स आर प्रेजेंट इमर्जिंग आउट थ्रू दिस क्रेनियल मेसेंट्रिक आर्टरी. यहां से क्या है, आर्च्ड ब्लड वेसल्स से पहले कुछ बड़ी ब्लड वेसल्स हैं, फिर इससे छोटी ब्लड वेसल्स आई, फिर अल्टीमेटली क्या है, स्ट्रेट ब्लड वेसल्स, स्ट्रेट ब्लड वेसल्स, स्ट्रेट ब्लड वेसल्स दे आर गिविंग ब्लड सप्लाई. यहां पे और ये आएगी, दो तीन लेयर्स की चलती है आर्च्ड ब्लड वेसल्स का, फिर अल्टीमेटली जो वॉल के पास जाएगा आर्च्ड ब्लड वेसल्स वो देगा क्या, स्ट्रेट ब्लड वेसल्स देगा. ठीक है ना, ये और ये जो पैटर्न है इट इज वेरी मच क्लियर. अगर हम लाइव स्पेसिमेन देखते हैं बिल्कुल क्लियर कट आपको ये पूरा पैटर्न देखेगा, ये ब्लड वेसल्स का पैटर्न है. हाउ द क्रेनियल मेसेंट्रिक आर्टरी इज सप्लाइंग दिस 38 मीटर लेंथ ऑफ जेजुनम, इट इज फॉर्मिंग द आर्च्ड ब्लड वेसल्स, फ्रॉम द आर्च्ड ब्लड वेसल्स स्ट्रेट वेसल्स अराइजेस एंड दीज स्ट्रेट वेसल्स विल give blood supply to each and every festoon of this jejunum. ठीक है, बात समझ में आई मेरी?
बच्चों बताओ ये समझ में आया आपको कि नहीं? यस मैम। हाँ, और ये जो सारा ये चल रहा है ये पूरा ये किस पे चल रहा है? यहाँ एक शीट है, शीट मतलब बेड शीट जैसी वाली शीट, चद्दर है पूरी बिल्कुल थिन ट्रांसपेरेंट टाइप की एक शीट है, और ये पूरा जाल किस में फैला हुआ है? उस शीट पे फैला हुआ है। सो दिस इज दिस होल शीट इज व्हाट? मेसेंट्री। और क्योंकि सपोर्ट चाहिए ना इन चीजों को, ये कैसे कहां नहीं तो कहां फैलेंगे ये सारी वेसल्स। सो दिस मेसेंट्री प्रोवाइड द पैसेज, दिस मेसेंट्री प्रोवाइड द पैसेज और पाथ फॉर क्रेनियल मेसेंट्रिक आर्टरी एंड दीज आर ब्लड वेसल्स। एंड यही मेसेंट्री इसको किसको होल्ड करेगी? ये सारे फेस्टूल्स को होल्ड करके रखेगी। दिस मेसेंट्री विल होल्ड ऑल द फेस्टूल्स। और हियर इज द प्रेजेंस ऑफ रूट ऑफ मेसेंट्री। इसको क्या बोला जाता है? रूट ऑफ मेसेंट्री इज प्रेजेंट। अभी बात आ रही थी जब ड्यूडेनम पढ़ रहे थे वहां पे, है ना? सो दिस इज कॉल्ड रूट ऑफ मेसेंट्री। वहां से एक पूरा बंधा हुआ है, जैसे इसमें डायग्राम में देखेंगे ये डायग्राम। अब इसमें देखो ध्यान से देखोगे आप, ये देखो ये पूरा शीट दिख रहा है, देखो ग्रे कलर का शीट, ये पूरा का पूरा शीट क्या है? दिस होल शीट इज ऑफ मेसेंट्री एंड हियर इज द रूट ऑफ मेसेंट्री। जब हम ड्यूडेनम पढ़ रहे थे यहां पर, तो हियर वी से दैट हियर इज द रूट ऑफ मेसेंट्री, दिस एरिया हियर इज द रूट ऑफ मेसेंट्री। ठीक है। अच्छा, अब ये मेसेंट्री में आप देख रहे हो ये क्या है? ये मेसेंट्रिक लिम्फ नोड्स हैं। तो अगर हम देखें तो सबसे ज्यादा लिम्फ नोड्स कहां पर है? जीआई ट्रैक में है सबसे ज्यादा लिम्फ नोड्स, और फिर रेस्पिरेटरी सिस्टम में। इतने सारे लिम्फ नोड्स, क्या जरूरत है? बताओ। इन मेसेंट्रिक लिम्फ नोड्स की क्या जरूरत है? और लिम्फ नोड्स का बच्चा ये बताओ फंक्शन क्या होता है लिम्फ नोड्स का? एब्जॉर्प्शन करने के लिए। लिम्फ नोड एब्जॉर्प्शन? किस चीज का एब्जॉर्प्शन? मैम प्रोटीन, वो जो मॉलिक्यूल्स होती है, वो कणिकाएं, वो जो मॉलिक्यूल्स होती है उनके रूप में, वो फैट को एब्जॉर्ब करने के लिए। फैट काम है। लिम्फ नोड की बात चल रही है, वो तो भाई लिम्फेटिक्स फॉर फॉर इम्यूनिटी। फॉर इम्यूनिटी, हाँ। और दे ट्रैप द एंटीबॉडी इन देम। बिल्कुल। मैम और इंटरस्टीशियल फ्लूइड को वापस ब्लड में मिक्स करने के लिए लिम्फ का काम है। लिम्फ का काम, लिम्फ नोड की बात चल रही है। एक्चुअली लिम्फ नोड आर द राइट स्टेशन। जैसे ट्रेन गुजर रही है, ट्रेन जो है हर स्टेशन पे गुजरती है, ट्रेन की सफाई चलती है ना, ट्रेन की सफाई होती है ना, वहां क्लीनिंग होती है। दीज लिम्फ नोड्स आर ऑल क्लीनिंग स्टेशंस। ठीक है। हम बाहर का खाना खाते हैं, कितने सारे ऑर्गेनिज्म हम खा लेते हैं, कितना सारा इंफेक्शन हम लेते होंगे डेली, बट आर बॉडी इज प्रोटेक्टिंग। हमारी बॉडी हमको प्रोटेक्ट कर रही है अंदर। कैसे प्रोटेक्ट कर रहे हैं? ये सारे लिम्फ नोड, चैनल ऑफ लिम्फ नोड्स आर प्रेजेंट इधर, सीरीज ऑफ मेजर एब्जॉर्प्शन टेक प्लेस इन जेजुनम। ठीक है ना, पूरा का पूरा जितना भी एब्जॉर्प्शन हो रहा है वो कहां से हो रहा है? जेजुनम में हो रहा है, क्योंकि लेंथ भी तो सबसे ज्यादा इसी की है, 38 मीटर लेंथ है, तो जितना भी एब्जॉर्प्शन होना है वो सारा यहीं से होना है। फिर यहां से लिम्फेटिक चैनल भी लगेगा, और फिर अपन लिम्फेटिक सिस्टम पढ़ेंगे तब तो फिर सारी चीजें होंगी। लिम्फेटिक्स जाके कहां खुलती है? लिम्फ नोड्स में खुलती है। तो वो जो लेके आई है मटेरियल लिम्फेटिक्स, ठीक है, लिम्फेटिक्स लेके आई है मटेरियल, दैट विल बी हियर इन ईच लिम्फ नोड्स, इट विल बर्ड एंड देन डिफरेंट लिम्फेटिक्स से आगे की तरफ बढ़ेगा। समझ में आ रही मेरी बात? मतलब हार्ट में पहुंचने के पहले कई सारे उसमें अभी ब्रेक लगने वाले हैं लिम्फ में। ठीक। तो एक्चुअली जो हम खाना खा रहे हैं, जो बाहर से हम खा रहे हैं, तो आर जीआई ट्रैक इज वेरी मच एक्सपोज फॉर इन्फेक्शंस। That is why the nature provided these much lymph nodes along the whole mesentery. They are like rosary, the beaded pattern. These mesenteric lymph nodes are beaded. ठीक है ना, पूरा एक माला की तरह, पूरा ये पूरी mesentery में ऐसे
सीरीज प्रेजेंट है, ठीक है। और ऐसे ही सेम रेस्पिरेटरी सिस्टम में भी है, अलोंग द ब्रोंकियाई, ब्रोंकियल लिम्फ नोड्स आर देयर। जैसे फिर मीडियास्टाइनम में भी हमने पढ़ा था, क्रैनियल मीडियास्टाइनल लिम्फ नोड, मिडिल मीडियास्टाइनल लिम्फ नोड, कॉडल मीडियास्टाइनल लिम्फ नोड्स, क्योंकि एयर जो हम ब्रीदिंग ले रहे हैं, ब्रीद कर रहे हैं, वहां से भी ज्यादा सबसे ज्यादा इन्फेक्शन के चांसेस हैं। तो नेचर हैज प्रोवाइडेड फॉर प्रोटेक्शन, ठीक है। तो ये दीज आर द मेसेंटरिक लिम्फ नोड्स प्रेजेंट ऑन एंटायर लेंथ ऑफ दिस मेसेंट्री। क्लियर, इतना समझ। अब हम क्या समझेंगे, इलियम समझेंगे। इलियम इज ऑल्सो द लास्ट सेगमेंट इलियम, ठीक है ना। यहां हम देख रहे हैं ये पूरा जेजुनम हो गया, ये सारे मेसेंटरिक लिम्फ नोड हो गए, ठीक है। और ये अब कलर से इलियम को रिप्रेजेंट किया है, दिस इज द इलियम, दिस इज द टर्मिनल पार्ट ऑफ स्मॉल इंटेस्टाइन, स्ट्रेट। इलियम भी कैसा है, स्ट्रेट है। जेजुनम इज फॉर्मिंग फेस्टून्स, इलियम इज ऑल्सो स्ट्रेट एंड इट ओपन एट द सीकोकोलिक जंक्शन, ठीक है ना। तो बोलते हैं इलियोसीकल एंड सीकोकोलिक, एक तो होता सीकोकोलिक और ये इलियोसीकल, ठीक है। सो हियर इट इज ओपनिंग इनटू द सीकम, इलियम इज ओपनिंग इनटू द सीकम, दिस इज व्हाट सीकम। और जहां ये ओपन हो रहा है वहीं से कोलन भी स्टार्ट हो रहा है, ये ग्रीन कलर से अलग एरिया रिप्रेजेंट किया हुआ है, देखो डायग्राम में ये दिख रहा है ना, इतना सीकम है, दिस पार्ट इज ऑफ सीकम। और फिर उसके बाद देखो ये कोलन शुरू हो गया, जो कि फिर से ये फोल्ड बना रहा है, ये ऐसे फोल्ड बन रहे हैं, ये पूरे फिर कोलन के फोल्ड हैं जो अभी हम पढ़ेंगे। सो इलियम, इट इज अ टर्मिनल पार्ट ऑफ स्मॉल इंटेस्टाइन, इट इज अबाउट 1 meter लॉन्ग, इट इज अटैच क्रैनियली फ्रॉम सीकम एंड टर्मिनेट्स इन द मिडल ऑफ द सीकम एट सीकोकोलिक जंक्शन, ठीक है ना। जहां पर सीकम कोलन ज्वाइन हो रहे हैं, एट दैट पार्ट देयर इज ओपनिंग ऑफ इलियम, जिसको हम क्या बोलेंगे, इलियोसीकल ऑरिफिस बोलेंगे, वी विल से इलियोसीकल ऑरिफिस। इतना समझ में आया आप लोग को। स्मॉल इंटेस्टाइन ऑफ हॉर्स लेंथ इज 22 meter, वहां कितनी थी, 40 meter थी, 40 meter हॉर्स में कितना है, 22 meter है। डायमीटर वहां स्मॉल इंटेस्टाइन का कितना था, 5 to 6 centimeter था। हियर डायमीटर इज 7 to 10 centimeter, ठीक है। डायमीटर इज मोर इन केस ऑफ हॉर्स, लेंथ इज लेस 22 meter। ड्यूडेनम का लेंथ वही है जो वहां था, 1 meter लेंथ। अब डिफरेंशिएटिंग पॉइंट क्या है, बाकी ड्यूडेनम वैसे ही सारे फ्लेक्सर बना रही है। हियर द डिफरेंस इज दिस दैट पैंक्रियाटिक एंड हेपेटिक डक्ट, यहां हेपेटिक डक्ट बोला है, बाइल डक्ट नहीं बोला हुआ है, क्यों, बिकॉज गॉल ब्लैडर इज एब्सेंट इन केस ऑफ हॉर्स। आई थिंक सबको पता होगा, ये तो नीट वगैरह में पूछा जाता है, गॉल ब्लैडर इज एब्सेंट इन केस ऑफ हॉर्स, डंकी है ना। सो गॉल ब्लैडर इज एब्सेंट, दैट इज व्हाई द बाइल विच इज सिंथेसाइज इन द लीवर, इट इज पोर डायरेक्टली थ्रू हेपेटिक डक्ट इन टू द ड्यूडिनम, देर इज नो स्टोरेज सिस्टम ऑफ बाइल इन टू गॉल ब्लैडर। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, है ना। सो हियर पैंक्रियाटिक डक्ट एंड हेपेटिक डक्ट हैव कॉमन ओपनिंग इन अ कॉमन सैक, लाइक हैव ओपनिंग इन अ कॉमन सैक, एक गड़बड़ हो गया, ओपनिंग इन अ कॉमन सैक लाइक स्ट्रक्चर ऑफ ड्यूडिनम, दैट इज कॉल्ड हेपेटो पैंक्रियाटिक एम्पुला और एम्पुला ऑफ वेटर, ठीक है। मतलब पैंक्रियाटिक डक्ट और हेपेटिक डक्ट दोनों एक साथ खुल रही हैं एक ही प्लेस पर इन ड्यूडिनम, एंड दैट प्लेस इज नोन एज हेपेटो पैंक्रियाटिक एम्पुला। ये क्वेश्चन बड़ा पूछा जाता है, हेपेटो पैंक्रियाटिक एम्पुला इज प्रेजेंट इन विच स्पीसीज, सो दिस इज इन केस ऑफ हॉर्स, ठीक। हेपेटो पैंक्रियाटिक ओपनिंग इज अबाउट 12 to 15 centimeter अवे फ्रॉम पायलोरिक एंड, मतलब वहां हमने क्या पढ़ा था, वहां पढ़ा था 60 centimeter अवे देयर इज बाइल डक्ट ओपनिंग, एंड देन आफ्टर 30 centimeter अवे फ्रॉम बाइल डक्ट ओपनिंग देयर इज पैंक्रियाटिक डक्ट ओपनिंग, बट हियर द बोथ डक्ट ओपन एट अ कॉमन प्लेस दैट इज हेपेटो पैंक्रियाटिक एम्पुला इन ड्यूडिनम, ठीक है। दिस इज डिफरेंशिएटिंग अ पिक्यूलियर पॉइंट इन केस ऑफ हॉर्स।
जेजुनम इज 20 मीटर, क्योंकि 22 मीटर टोटल लेंथ है, उसमें से 1 मीटर ड्यूडिनम, 1 मीटर इलियम, बाकी 20 मीटर जेजुनम, ठीक है। बाकी इसमें और कुछ डिफरेंशिएटिंग फीचर नहीं है। इलियम इज 1 मीटर लॉन्ग एंड ओपन एट द बेस ऑफ सीकम, ठीक। दिस इज स्मॉल इंटेस्टाइन इन केस ऑफ हॉर्स। हियर यू सी स्मॉल इंटेस्टाइन इन केस ऑफ हॉर्स, हियर इज सीकम, ये पूरा मेजेंट्री है, ठीक है। इसमें मेजेंट्रल लिम्फ नोड होते हैं, ये नहीं आप लोगों को लगे कि मेजेंट्रल लिम्फ नोड ही नहीं होते हैं, होते हैं, इसमें डायग्राम में रिप्रेजेंट नहीं किया हुआ, ठीक। अब स्मॉल इंटेस्टाइन इन केस ऑफ डॉग, लेंथ इज 4 मीटर, ड्यूडिनम शॉर्ट पार्ट ऑफ स्मॉल इंटेस्टाइन, पैंक्रियास हैव टू पार्ट्स, स्मॉल डक्ट एंड लार्ज डक्ट। ये चीज यहाँ रिमेंबर करने वाली है। कैटल में क्या था, सिंगल पैंक्रियाटिक डक्ट था, डॉग में दो पैंक्रियाटिक डक्ट होती है, मेन पैंक्रियाटिक डक्ट एंड एसेसरी पैंक्रियाटिक डक्ट, ठीक है ना, स्मॉल डक्ट एंड लार्ज डक्ट। सो द स्मॉल डक्ट ओपन अलॉन्ग विद द बाइल डक्ट अबाउट 5 to 8 centimeter अवे फ्रॉम द पायलोरिक एंड एंड लार्ज डक्ट ओपन 3 to 5 centimeter अवे फ्रॉम द प्रीसीडिंग वन। फिर से समझो, डॉग के केस में क्या है, इन केस ऑफ डॉग देयर आर टू पैंक्रियाटिक डक्ट, स्मॉल एंड लार्ज। द स्मॉल डक्ट बाइल डक्ट के साथ खुलेगी एक साथ। ये डेटा याद रखने की बहुत ज्यादा जरूरत नहीं है, कितने सेंटीमीटर अवे फ्रॉम पायलोरिक एंड, केवल ऑक्स का याद रख लीजिए, ऑक्स में जो बताया है वो याद रखना है, स्पीसीज का, सभी स्पीसीज का प्रॉब्लम जाएगा याद करने में, तो ये जरूरी नहीं है। हाँ, बट ये रिक्वायर्ड है, लाइक दिस द पैंक्रियाटिक डक्ट आर टू, स्मॉल पैंक्रियाटिक डक्ट लार्ज पैंक्रियाटिक डक्ट, आउट ऑफ विच स्मॉल पैंक्रियाटिक डक्ट और बाइल डक्ट दोनों एक साथ ओपन हो रहा है, और जो लार्ज डक्ट है वो अलग ओपन होगा बाइल डक्ट से, दैट इज 3 to 5 centimeter अवे फ्रॉम द बाइल डक्ट। इतना समझ में आया, इन केस ऑफ डॉग देयर आर टू पैंक्रियाटिक डक्ट, इतना याद रखना है, ठीक है। देन जेजुनम हैव 7 to 8 coils, ठीक। इलियम देयर इज नो डिमार्केशन बिटवीन जेजुनम एंड इलियम, इंस्टेड ऑफ सीकम इट ओपन्स डायरेक्टली इनटू कोलन एंड ओपनिंग इज गार्डेड बाय स्ट्रॉन्ग इलियोकोलिक वॉल। एक चीज ये याद रखने वाली है, इन केस ऑफ डॉग इलियम इज नॉट ओपनिंग इनटू द सीकम, इट इज ओपनिंग इनटू द कोलन वेयर इट इज गार्डेड बाय स्ट्रॉन्ग इलियोकोलिक वॉल। ये चीज याद रखने वाली है, यहाँ पर डिफरेंशिएटिंग स्ट्रक्चर है। सो इन केस ऑफ डॉग देयर आर टू पैंक्रियाटिक डक्ट, इलियम इज ओपन डायरेक्टली इनटू द कोलन, ये दो पॉइंट याद रखने वाले हैं यहाँ पर। दिस इज स्मॉल इंटेस्टाइन इन केस ऑफ डॉग, हियर यू सी दिस इज द ड्यूडिनम, ये ड्यूडिनम है, ये फिर ये जेजुनम, ये देखो यहां से कॉइलिंग खत्म हो गई, अब ये इलियम शुरू हो गया। इलियम इज ओपनिंग इनटू दिस, दिस इज द कोलन एंड दिस इज द सीकम, दिस इज सीकम। सो दिस इज, ये कोलन में जाके खुल रहा है, ये जो इलियम इज ओपनिंग इनटू द कोलन, ठीक है, एंड दिस इज हियर इज द सीकम एंड दिस इज द कोलन, ठीक। इन केस ऑफ पिग, पैंक्रियाटिक डक्ट एंड बाइल डक्ट बोथ आर प्रेजेंट ओवर हियर, ठीक है, एंड ऐसा कुछ इसमें स्पेशल पोर्ट हो रही है मेंशन कुछ भी, इतना पिक का याद रखने की जरूरत नहीं है, कोर्स लास्ट में बहुत बड़ा हो जाता है, मैं खुद ही बोल रही हूँ, पिक का आप छोड़ सकते हैं यहाँ पर, ये कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है ज्यादा पिक में, ठीक है। तो पिक में अभी यहाँ आपको कुछ पॉइंट आउट करने की जरूरत नहीं है। फाउल का जीआई ट्रैक हमने पढ़ा नहीं है, फाउल का इंटेस्टाइन पढ़ने का भी कोई मतलब नहीं है, क्योंकि जब हमने पूरा जीआई ट्रैक पढ़ेंगे फाउल का, जब भी पढ़ेंगे स्टार्टिंग से पढ़ेंगे, ठीक है, तो यहाँ फाउल का भी पढ़ने का कोई मतलब नहीं है अलग से। हाँ हाँ बोलो, बाइल का, मैम बाइल का कंसंट्रेशन क्या होगा जब वहां पर? हाँ, वेरी गुड क्वेश्चन। अच्छा आपने देखा है, बोलते ना एक कहावत कहा जाता है, कहावत कही जाती है कि देखो तो एक घोड़े जैसा चरता रहता है दिन भर, मतलब जो बच्चा दिन भर खाता रहता है उसको बोलते ना, किसी बच्चे को बोलने लगते हैं दिन भर घोड़े जैसा चरता रहता है, मतलब क्या है? द हॉर्स हैज शॉर्ट मील एंड इट इज अ कंटिन्यूअस ग्रेजर। घोड़ा दिन भर खाता रहता है, थोड़ा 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 दिन भर खाता है,
ठीक है ना. एंड बाइल इज नॉट स्टोर्ड इन गॉल ब्लैडर इन केस ऑफ हॉर्स. सो देयर इज रिलीज ऑफ बाइल, कंटिन्यूस रिलीज ऑफ बाइल इन टू ड्यूडिनम. ठीक, देयर इज नो नीड ऑफ कॉन्सेंट्रेशन. कॉन्सेंट्रेशन की जरूरत कब है, जब हम मील को क्या करते हैं किसी पर्टिकुलर टाइम पे ले रहे हैं. तब क्या है, जैसे हमने खाना खाया, सुबह नाश्ता किया, तो हमारा हमने जैसे किया वहां पे जो है पूरा सिस्टम रेगुलेटेड है हार्मोन से. सबको पता है कोलेसिस्टोकाइनिन, ठीक है, तो हार्मोन से सारा सिस्टम रेगुलेटेड है, एंजाइम हार्मोन. तो जैसे हमने खाना खाया और गॉल ब्लैडर कॉन्ट्रैक्ट हुआ और जितना पूरा बाइल था वो जाके खाने में पोर हो गया. ठीक है, अब हॉर्स क्या है, हॉर्स थोड़ा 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 दिन भर खाता है, दिन भर खाता रहता है. ठीक है, तो देयर इज नो नीड टू स्टोर द बाइल एंड कॉन्सेंट्रेट द बाइल. सो डायरेक्ट इट इज रिलीज्ड हेपेटिक डक्ट. हेपेटिक डक्ट से कहां जाएगा, डायरेक्टली इनटू द ड्यूडेनम. ठीक, सो दैट इज नीडेड एंड इट इज कंटिन्यूअसली रिलीज्ड इनटू द ड्यूडेनम हेपेटिक डक्ट थ्रू हेपेटिक डक्ट. ठीक, सो हॉर्स इज ऑल्सो सेड दैट दे आर द कंटिन्यूअस ग्रेजर. Also, horse are continuous grazer, and there is no need to store is of bile in case of horse. Pushna. और किसी को कुछ पूछना है बताओ. मैम. हाँ. मैम, हिपेटोपैंक्रियाटिक एम्पुला में कोई इंस्पेक्टर नहीं होता क्या? हेपेटोपैंक्रियाटिक एम्पुला पे इंस्फिंक्टर, मैं क्योंकि ह्यूमंस में तो होता है. इंस्फिंक्टर ऑफ ओडाई बोलते हैं ना. यस, है ना, इंस्फिंक्टर ऑफ ओडाई प्रेजेंट एट हेपेटोपैंक्रियाटिक एम्पुला. ऑफ कोर्स इंस्फिंक्टर माइट बी प्रेजेंट ओवर हियर. यस, आई विल सी यू देन, आई विल टेल यू टुमारो. इंस्फिंक्टर ऑफ ओडाई, यस, ह्यूमन में प्रेजेंट होगा क्योंकि ह्यूमन में भी यही सिचुएशन है. यस मैम, सिचुएशन इन द सेंस हेपेटोपैंक्रियाटिक, वहां पर भी ये ओपनिंग होती है एक साथ. मैं देखती हूँ घोड़े में है कि नहीं. ठीक है, और किसी कुछ पूछना है? मैम, मेसेंट्री की रूट कहाँ पर अटैच होती है? एक्चुअली ऐसा क्या है, रूट क्या है, ये अटैचमेंट क्या है, अभी आप लोगों को मैंने पेरिटोनियम पढ़ाया नहीं है, है ना. ये सारे फोल्ड्स ऑफ पेरिटोनियम है. ठीक, एक तो होता है पेराइटल पेरिटोनियम. पेराइटल पेरिटोनियम जैसे हमने प्लूरा पढ़ा था ना, ऐसे ही आपने पेरिटोनियम को भी एज्यूम करना है कि एब्डोमिनल कैविटी इज अ बॉक्स, एब्डोमिनल कैविटी इज अ बॉक्स एंड पेराइटल पेरिटोनियम इज लाइनिंग दिस बॉक्स. ठीक, फिर इसके बाद जितनी भी ऑर्गन्स हैं इसमें एब्डोमिनल कैविटी में, रूमन, रेटिकुलम, ओमेजम, मेबोमेजम, ठीक, ये सारे और इंटेस्टाइन, इनकी जो वॉल है, जैसे हम हार्ट में बोलते ना विसरल पेरिकार्डियम इज एपिकार्डियम, बोलते कि नहीं बोलते, सेम विसरल पेरिटोनियम इज द आउटर मोस्ट वॉल ऑफ दीज ऑर्गन. ठीक, पेराइटल पेरिटोनियम, विसरल पेरिटोनियम, देन देयर आर फोल्ड्स ऑफ पेरिटोनियम. ठीक है, फोल्ड्स ऑफ पेरिटोनियम, इसी पेरिटोनियम के ये जो आप बोले रूट ऑफ मेसेंट्री कहां से कनेक्ट होगी, इट विल बी कनेक्ट डॉर्सली, डॉर्सल वॉल ऑफ द एब्डोमेन, इट विल बी कनेक्टेड थ्रू डॉर्सल वॉल ऑफ द एब्डोमेन. And from there are different folds of peritoneum are given off. ठीक है, अभी हमने पढ़ा नहीं है, अभी हमने omentum भी नहीं पढ़ा. ठीक है, ये सारे जो folds हैं they are provided for attachment of these organs. सोचो तुम लोग, आप कबड्डी खेलते हो, आप दौड़ते हो, हाई जंप करते हो, चकते कूदते इतना है, अगर ये folds नहीं होते हमारे पेट के अंदर इन organs को hold करने के लिए, तो क्या होता, आज यहाँ लेफ्ट में स्टमक है, कल पहुंच के राइट में चला जाता, लीवर यहां से उचक के कहीं और पहुंच जाता. तो दीज ऑल आर द फोर, दे आर फॉर द बाउंडेशन ऑफ दीज ऑर्गन्स इन द देयर पोजीशन, उनको उनकी पोजीशन को पर होल्ड करने के लिए सारे अटैचमेंट प्रोवाइड किए गए हैं. ठीक है, तो ऐसे इंटेस्टाइन को होल्ड करने के लिए मेसेंट्री प्रोवाइड किया गया है, स्टमक को होल्ड करने के लिए ओमेंटम, एंड लिगामेंट्स अभी बताएंगे हम, लिगामेंट्स आर ऑल्सो फोल्ड ऑफ पेरिटोनियम एंड दे कनेक्ट द ऑर्गन्स अदर देन डाइजेस्टिव ट्यूब लाइक लीवर, स्प्लीन, पैंक्रियास. ठीक है, लीवर, स्प्लीन, पैंक्रियास, और फिर यूटरस के लिए भी एप्लीकेबल है. सो दीज आर अटैच्ड बाय द लिगामेंट्स टू द एब्डोमिनल वॉल, मतलब एब्डोमिनल वॉल से ये सारे जुड़े हुए हैं. ठीक है, किसके थ्रू, इन सारे फोल्ड्स के थ्रू.
ठीक, तो मिजेंट्री का भी जो रूट है दैट विल बी अटैच्ड डॉर्सली। तो आई थिंक अभी थोड़ा तो समझ में आया होगा, वरना एक क्लास पूरी मेरे को लेनी है इसी पे ही, बताऊंगी तब मैं। बोलो और किसी को कुछ पूछना है? नो, आई थिंक देयर इज नो क्वेश्चन, और सबको समझ में आ गया है इंटेस्टाइन स्मॉल इंटेस्टाइन। अभी क्लास के बाद तुरंत भाग मत जाना, अभी पलटो घोष पलट के जितना पढ़ाया है उसको थोड़ा सा एक बार पढ़ लेना, तो ये चीज आज के आज आपको याद भी हो जाएगी, बाद में पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। स्मॉल इंटेस्टाइन में क्वेश्चन तो थोड़ा कम ही आता है, हाँ ड्यूडेनम पे क्वेश्चन आता है। ड्यूडेनम मतलब क्योंकि इसका कोर्स थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है ड्यूडेनम का, तो इसमें ये पूछ लेते हैं कभी कभी स्मॉल इंटेस्टाइन भी, ऑक्स का, और बाकी ऑब्जेक्टिव, मेनली ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाते हैं जितने भी मैंने अभी बताए हैं। ठीक है, तो इंटेस्टाइन टुमारो वी विल डिस्कस।